वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हो? मैं बहुत अच्छी हूँ। आई होप आप भी बहुत अच्छी और सेफ होंगी। और आज मी और जीजू, लायरा, युवान और बाकी गेस्ट, मासी वगैरह और भाभी, बुआ, वो सारे आने वाले हैं आज बहुत दिनों बाद यहाँ पे। तो हम सारे करेंगे मिलके खूब सारी मस्ती। और है मिलके खेलने वाली छोटी बहन, उसकी पार्टनर आ रही है, तो वो दोनों तो आप सब व्लॉग में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाला है व्लॉग। तो आप सब एंड तक ज़रूर देखिए व्लॉग को। और गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो चैनल को। लायरा आते से ही अपने छोटे मामा के साथ खेल रही है। पेला गोड़ा ऊपर बैठ दे। बाबू बेटा एक आधी चीज ना बन भाई बैठ गया, भाई बैठ गया, नीचे बैठ गया बेटा। दीदी मैं बड़ा बड़ा नहीं लगाया वाह नहीं लगाया। मम्मा यही है, बैठ जा। भाई नहीं चल मम्मा इधर। ये पापा की बहन है बड़ी, आई मीन हमारे घर की बुआ, बड़ी बुआ। हेमिल है जो मम्मा को बोल रहा है कि युवान को मुझे अपनी गोदी में दो, मैं अपनी गोदी में खिलाऊंगा। आना गागू, मोटा गागू, बड़ा गागू, ओहो खुश खुश। राखो पड़े नहीं बेटा भाई ने, अरे मोटो को ये तो तकलीफ है सुनो मारे भी रखे हुए। हाँ बेटा। दादी और युवान की अभी बातें चल रही है। नानी जी बैठी है कौन लेने कुछ पाड़ी है नेमकार काट करे बाबू ले आए देव kalau मारे कर रहा नानी बेटो बापू जी बेटा जाइयो लोग जाइयो बेटा तो मारे कर रहा वो मारे बेटा उमरियन तो आज करे बेटा नानी मैं नानी जी भी तीन ये भी तीन हाँ बेटा तो यार मासी पूरी पाड़ी बेटा हेमिल और लायरा दोनों ही छुपन छुपाई खेल रहे हैं। छोड़ देगी, पैर से कर भाई होगा पैंट भाई क्यों लगे।
अंदर पे वीडियो बनाते हैं ना, और वीडियो आवाज जाए। पकड़ पकड़ पकड़, देखो पकड़ दे। बस बस बस, अरे मारते हो ना तुम। हां पड़ा है ना, पता है बहुत बढ़िया। बस हो गया, बैठ जाओ बैठ जाओ, अब थक जा, बैठ जा लेना। ऐसा मोबाइल पकड़ो, थक गया? थक गया, बैठ जाओ, बैठ जाओ नीचे। जबरदस्ती डहरा क्या? मामा को गाड़ी का तब गाड़ी आ रही है, आम नहीं आ गाड़ी है। तू बैठ जा, सियाऊड़े कर, तू करे सियाऊड़े कौआऊड़े, ऐसे कर सियाऊड़े कौआऊड़े, तू भी कर ऐसे भाई, ऐसे कर कौआऊड़े। इधर आइए, ऐसे कर, हाँ ऐसे कर, बैठ जा हाँ ले पकड़, अब रख ला रख, सियाऊड़े ऊपर कर, सियाऊड़े कर ऐसे ऊपर कर, अब नीचे ले कोयलूड़ कर नहीं बैठने खेलती है। कहाँ लेके जा रहा है? कहाँ जा रहा है? इधर नहीं, इधर बैठ जा। सिया करो, हाँ सिया उड़ा दो। इधर ले वो ना बुआ को जरा तो बोल पकड़ जा और बोला दे प्रोग्राम बस धीरे बस लाठी लगा लीजिए पड़ा
ये हाँ वो डॉगी बेटा उसको निकाल दो, निकाल दो। इसको ले लो हाथ पीछे, फिर खेलते हैं। इधर रख दे पीछे। 1 2 3 4 5 6 7 8 तू कर, अब तू कर एमी, तू कर दो। पीछे कर तू कर। हाँ कूद। हाँ 1 2, हाँ 1 2 कर दे, 1 2 कर दे एमिल, 1 2 कर दे। खत्म कहाँ है जी? बंद कर दे, बंद कर दे जी। मैं मम नहीं हूँ, नहीं है। तूने खा तो ली मम। तो चलो अंदर चलते। और नहीं है बेटा। हाँ जी छोड़। लायरा है वो हेमिल को इतने गौर से देख रही है कि वो कर क्या रहा है। हेमिल है जो छोटी सी लकड़ी की तिल्ली से कुछ कर रहा है। अब उसी लकड़ी की तिल्ली से ये दोनों मिलके इस गुड़िया के पेट का पता नहीं क्या करेंगे। मुझे लगता है इस गुड़िया का ऑपरेशन ही कर देंगे आज तो। जो छोटी सी लकड़ी की तिल्ली है वो लायरा हेमिल से बार बार मांग रही है, बट हेमिल है जो दे ही नहीं रहा उसको। बोल Nah, hanya ini loh. Ini ansur yang sini. लायरा बोल रही है भाई यहाँ पर बैठ जा। कैसे करती नोजी, ऐसे करती है नोजी। युवान है जो अपनी नानी के साथ बाहर टहल रहा है और खेल रहा है। हाँ जा रहे हो तुम दोनों? हो वादो नहीं खरा मेटले जटले बदले खपे को वादो घर हाँ मेरा कमल पण करते ना करो कमी की तो करते हैं तारे फेरा फूटिया जा रही है तो चलो जा रही है तो मुझे भी अभी साथ में ले जाएंगे। यूं करके शूज पहन के वो भी रेडी हो गया है।
बैठ जाएगा। हेमिल और लायरा दोनों ही एक दूसरे की कॉपी करते हैं। जो हेमिल को करना होता है वो लायरा करते हैं, जो लायरा करते हैं वो हेमिल को ही करना होता है। पप्पी कर दे, ए लायरा को पप्पी कर दे हेमिल। मैं ये करेंगे सामना ये करेंगे मजाक करेंगे मजाक ए माँ बाय कर दे। जा रहा है तू बुआ के घर?